हेलो फ्रेंड्स, देखिए यहाँ पर प्याज भुंजिया हो रहा है। यहाँ पर खस्सी का भुट्टी बनेगा। देखिए प्याज लाल हो गया है, अब खस्सी का भुट्टी यहाँ पर बनेगा। देखिए खस्सी का भुट्टी लेके आए हैं। हेलो, देखिए प्याज लाल हो गया, अब खस्सी का भुट्टी बनेगा। आप लोग देखते रहिए। देखिए खस्सी का भुट्टी आप लोगों को जिसको जिसको खाना है कमेंट करके बता सकते हैं दोस्तों। देखिए खस्सी का भुट्टी बन के अब थोड़ी देर में बन के तैयार हो जाएगा। देखते रहिए। हेलो फ्रेंड्स, देखिए खस्सी का भुट्टी बन के तैयार हो गया। आप लोगों को जिसको जिसको खाने का है आप लोग कमेंट करके बता सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करिए।